नाथ। ओम शांति शांति शांति। समस्त को स्वागत मोर आज कालांश को। आज आम भागक्रिया पाठर भाग आठ देखिबा। भाग आठ रे से भाई आम धारागणितर क्रम चलो आउ गोटे दुटा वीडियो आमर धारागणित पर्यवेक्षित हे। तापर आम वैदिक गणितर कि हरणर प्रयोग आम शिखा। तो चलतु आरंभ करिबा आज पाठ। आज पाठ आरंभ पूर्व प्रतिदिन भाया पूर्वज्ञान प्रश्न। मोर प्रथम प्रश्न, डेस्र विपरीत क्रिया हेउछि गुणन। गुणन डेस्र विपरीत क्रिया सहज अच्छी कहदे पारे। गुणन हूँ हरणर विपरीत क्रिया। हरण पंदर हरण तीन गुणन शून सामान के पंदर को तीन हर गुणन शून कले के हम पंदर को तीन हेले के हम ना पांच पांच शून गुण शून तार मूल्य है शून। सतर को सात द्वारा क्रम वियोग कले शेष बलका रो सतर को जब सात फेड़ी फेड़ जावा शेष रही भाविचिंते कहतु। सतर को सात द्वारा जब आम क्रम वियोग करवा तेब शेष रतर को सात जब आम क्रम वियोग करवा तो शेष रते शेष रही सत दुगुणे चौद सतर चौदह पड़े आसला तीन। चार नंबर प्रश्न, चार नंबर प्रश्न भाजक तीन भागफल तीन और भाग शेष एक हेले भाज्य के सहज अच्छी कहते पार भाग शेष हम के ना तीन तरीके नह नह एक मिसले के दस तीन तरीके नह न एक दस भाज्य। चलो आम वर्तमान पूर्वज्ञान प्रश्न सरला आरंभ करवा आज पाठ। पे आज प्रथम प्रश्न तुम मानी प्रथम प्रश्न है गोटे हरण से भाजक भागफल ठार दुई बेसी भाजकटा भागफल टू दुई बेसी भागशेष भाजक ठार दुई कम भागशेष तबे भाज्य के भागशेष तीन है भाज्य के तो आमको पे भाज्य आने प्रथम भाविया पड़े आम कौन कौन दरकार भाज्यपाई भाज्यपाई आम दरकार गोटे भागफल भागशेष आजक तीन जिनस आमको दरकार। तो ये कौन आणवा कौन देखा प्रथम आम दे जहाँ दे प्रथम आम लिखिद जे भागशेष तीन भागशेष के तीन। अच्छा भागशेष भाजक ठारु दुई कम माने भागशेषटा दुई कम भाजक ठारु भागशेष भाजक ठारु दुई कम जदि भागशेषटा भाजकटा दुई कम हो भाजकटा भागशेष टू कौन हो गुरुजी दुई अधिक वेरी गुड। तो दुई अधिक भागशेष भागशेष भाजक ठारु कम हेले भाजक भागशेष ठारु दुई अधिक कारण ये जदि कम ये अधिक भाव दुई जन अच्छा क ख जदि दुई जन अच्छा क आउ खी क जदि अधिक है तेब ये कम हम ये अधिक ये कम हम से हिसाब से जदि भागशेष दुई कम हो तेबे आमर भाजक टा दुई अधिक हम तो भाजक आम आनीदार दुई अधिक करके भाजक दुई अधिक काठ दुई अधिक ना भागशेष टू दुई अधिक भागशेष के भागशेष तीन दे अधिक करवा मैंने कौन करवा मिसेवा पांच भाजक पलि आसला पांच
ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମକୁ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦରକାର ଭାଗ ସେ ଭାଜିଗଲା ଗୋଟେ ଭାଗ ଫଳଟେ ଦରକାର ତାପରେ ଆମେ ଭାଜି ସୂତା ଆଣିଦେଇ ପାରିବା ଭାଗ ଫଳ ସେ କ'ଣ ଦେଇଛି ଯେ ଭାଗ ଫଳ କ'ଣ ନା ଭାଜକଟା ଭାଗ ଫଳଠୁ ଦୁଇ ବେଶୀ ଭାଜକଟା ଭାଗ ଫଳଠୁ ଦୁଇ ବେଶୀ ମାନେ ଭାଜକଟା ହେଉଛି ଦୁଇ ବେଶୀ ମାନେ ଇଏ ଦୁଇ ବେଶୀ ଯଦି ଭାଜକ ଦୁଇ ବେଶୀ ହେଇଥିବ ଭାଗ ଫଳ କ'ଣ ହେଇଥିବ ନା ସେ ଦୁଇ କମ୍ ହେଇଥିବ ସେ ଦୁଇ ବେଶୀ ହେଲେ ଇଏ ଦୁଇ କମ୍ ହେଇଥିବ ତ ଯଦି ଭାଜକ ଦେଇଦେଇଛି ପାଞ୍ଚ ଏଇଟା ଭାଜ ପାଞ୍ଚ ଭାଗ ଫଳଠୁ ଦୁଇ ଇଏ ଦୁଇ ବେଶୀ ଭାଜକ ଦୁଇ ବେଶୀ ହେଲେ ଭାଗ ଫଳ ଦୁଇ କମ୍ ହବ ତ ଆମେ ଭାଗ ଫଳ କେମିତି ଆଣିବା ନା ଭାଗ ଫଳ କେମିତି ଆଣିବା ନା କହିଲେ ଦେଖି ଭାଗ ଫଳ କେମିତି ଆଣିବା ନା ଭାଗ ଫଳ ଆଣିବା ଯେ ଭାଜକ ଯାହା ଅଛି ସେଥିରୁ ଯେଉଁ ଦୁଇ ବେଶୀ ଦେଇଛି ତା'ର ଓଲଟା କରିବା କାରଣ ଭାଜକ ଦୁଇ ବେଶୀ ଦେଇଛି ଭାଜକ ତ ଦେଇଦେଇଛି ତେଣୁ ଭାଗ ଫଳ ଆଣିବାକୁ ହେଲେ ଇଏ କମ୍ ଇଏ ବେଶୀ ହେଲେ ଇଏ କମ୍ ଇଏ ବେଶୀ ହେଲେ ଇଏ କମ୍ କୁହାହେଇଛି ଗୋଟେ ବେଶୀ ହେଲେ ଗୋଟେ କମ୍ ଇଏ ବେଶୀ ହେଲେ ଇଏ କମ୍ ତ ଆକୁ କମ୍ କରିଦେଲେ ଆମର ପଳେଇ ଆସିବ ଭାଗ ଫଳ ଭାଗ ଫଳ ସମାନ ପାଞ୍ଚରୁ କେତେ କମ୍ କରିବା ଦୁଇ କମ୍ କରି ଆସିଲା ତିନି ତ ଭାଗ ଶେଷ ଭାଜକ ଭାଗ ଫଳ ପଳେଇ ଆସିଲା ଏବେ ଆମେ ଭାଜ୍ୟ ଆଣିଦେବା ଭାଜ୍ୟ ଆଣିବା ପାଇଁ ତା'ର ସୂତ୍ର ପକାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ ସୂତ୍ର କ'ଣ କହୁଛି ନା ସୂତ୍ର କହୁଛି ଭାଜ୍ୟ ଗୁଣନ ଭାଗ ଫଳ ମିଶାଣ ଭାଗ ଶେଷ ଦେଖିବା ବୋଲେ ତାପରେ ଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ଆଣିବା କେମିତି ନା ଭାଜକ ପକାଇଦେବା ଭାଜ କେତେ ନା ଭାଜକ ପାଞ୍ଚ ଭାଗ ଫଳ କେତେ ନା ଭାଗ ଫଳ ତିନି ଆଉ ଭାଗ ଶେଷ କେତେ ନା ଭାଗ ଶେଷ ହେଉଛି ତିନି ତ ବର୍ତ୍ତମାନ କରିଦେବା ପାଞ୍ଚରିକ ହେଲା ପନ୍ଦର ପନ୍ଦରରେ ତିନି ମିଶାଇଦେଲେ ଆସିଲା କେତେ ଅଠର ଅଠର ହେଲା ଆମର ଭାଜ୍ୟ ଉତ୍ତର ପଳେଇ ଆସିଲା ବା ଅତ୍ୟବ ଦେଇଦେଲେ ହେଇଯିବ ହେଲା ତାପରେ ଯିବା ଦ୍ୱିତୀୟ ଦ୍ୱିତୀୟରେ ଭାଜକ ଭାଗ ଫଳର ଦୁଇ ଗୁଣ ଭାଗ ଶେଷର ଚାରି ଗୁଣ ଭାଗ ଫଳ ବାର ହୁଏ ତେବେ ଭାଜ୍ୟ କେତେ ଏଭଳିଆ ସେଭଳିଆ କାମ ଦେଇଛି ପ୍ରଥମେ ଦେଇଛି କ'ଣ ନା ଦେଇଛି ହେଉଛି ଭାଗ ଫଳ ଦେଇଛି ଲେଖିଦେବା ଆମେ ଭାଗ ଫଳ ଦେଇଛି ଲେଖିଦେବା ଯେ ଭାଗ ଫଳ ବାର ଭାଗ ଫଳ କେତେ ବାର ତାପରେ ଭାଜକ ଭାଗ ଫଳର ଦୁଇ ଗୁଣ ସହଜ ହେଇଯାଇଛି ସହଜ ଦେଇଛି ତାହିଁରେ ଏତେ ଚିନ୍ତା କରିବାକୁ ପଡ଼ିଲାନି ସେଇଠି ଚିନ୍ତା କରିବାକୁ ପଡ଼ିଲା ଏଇଠି କରିବାକୁ ପଡ଼ିଲାନି ଭାଜକ ସହଜରେ ଦେଇଦେଇଛି ଭାଗ ଫଳ ଦୁଇ ଗୁଣ ତ ଭାଗ ଫଳ କେତେ ନା ଭାଗ ଫଳ ହେଉଛି ବାର ବାରର ଦୁଇ ଗୁଣ ଆଣିପାରିବା ବାର ଗୁଣ ନା ଦୁଇ ବାର ଦୁଇ ଗୁଣ କେତେ ନା ଚବିଶ ପଳେଇ ଆସିଲା ଭାଜକ ତାପରେ କ'ଣ କହିଛି ନା ଭାଜକ ଇଏ ଭାଗ ଫଳର ଦୁଇ ଗୁଣ ମାତ୍ର ଭାଗ ଶେଷରୁ ଚାରି ଗୁଣ ଏଇଠି ଟିକେ ଭାବିବାକୁ ପଡ଼ିବ କ'ଣ ଭାବିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନା ଭାଗ ଶେଷ ଭାଜକ ହେଉଛି ଚାରି ଗୁଣ ଅର୍ଥାତ୍ ଭାଗ ଶେଷରେ ଚାରି ଗୁଣିଲେ ଭାଜକ ହେବ ମୁଁ ଯେମିତି ତୁମକୁ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ବତାଉଛି ଦେଖ ପିଲେ ଏଇଟା ମାନଙ୍କର ଭାଗ ଶେଷ ଅଛି ସେ କହୁଛି ଯେ ଭାଗ ଶେଷରେ ଆମେ ଚାରି ଗୁଣିଦେଲେ ଆସିବ ଭାଜକ ଭାଗ ଶେଷ ଚାରି ଗୁଣିଲେ ଭାଜକ ଆସିବ ଯଦି ଭାଗ ଶେଷ ଖାଲି ଆଣିବାର ଅଛି କ'ଣ ହବ ନା ଏ ଯେଉଁ ଗୁଣନ ଚାରିଟା ଓଲଟା ହେଇକିରି ହରଣ ଚାରି ହବ କ'ଣ ହବ ହରଣ ଚାରି ହବ ଯେମିତି ଡେସ୍ ଗୁଣନ ଚାରି ସମାନ ଚିହ୍ନ ବତିଶ ଚାରିରେ କେତେରେ ଚାରି ଗୁଣିଲେ ବତିଶ ମନେକର ଭାଜକ ବତିଶ ଯା ଭାଜକ ଏଠି ଯାହା ଦେଇଛି ତାହା କରିବା ଚବିଶ ଦେଇଛି ନା ଚବିଶ ଲେଖିଦିଅ ଆଚ୍ଛା ଭାଜକ ଚବିଶ ପକାଇଦେଲି ଗୁଣନ ଚାରି କରିଦେଲି ଭାଗ ଶେଷ ପଚାରିଛି କେମିତି ହବ ନା ଚବିଶକୁ ଚବିଶକୁ କ'ଣ କରିବା ଏ ଚାରି ଯାଇକି ହରଣ ହବ ଚବିଶ ଚାରି ହେଲେ ଛଅ ତ ଛଅ ଆସିଲା ଛଅ ଛଅକୁ ଚବିଶ ବୁଝା ପଡ଼ିଲା ତ ଭାଗ ଶେଷ ଆଣିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଆମକୁ କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନା ଭାଜକକୁ ଆମେ ହରିବାକୁ ପଡ଼ିବ କେତେ ହରିବା ଲେଖିବା ଦେଖ ଭାଜକ ହରଣ ଚାରି କରିବା ଭାଗ ଶେଷ ଆଣିବା ଭାଜକ କେତେ ନା ଚବିଶ ଚବିଶକୁ ଚାରି ହରିଦିଅ କେତେ ଆସିବ ଛଅ ଆସିଲା ତ ଭାଗ ଶେଷ ପଳେଇ ଆସିଲା ଛଅ ବର୍ତ୍ତମାନ ଭାଜ୍ୟ ସୂତ୍ର ପକାଇଦେବା ଭାଜ୍ୟ ସମାନ
भाजक गुणन भागफल मिशाण भागशेष। चलो ये पकई दियो, भाजक केते ना भाजक होची 24, भागफल केते ना 12, भागशेष केते ना 6। प्रथम एदिरा गुणीबा आमे, एदिरा गुणी के आमे तले पकई दियो 12 को पने 12 चोक 48, 8 ने 4, 12 दुगुणी 24, 24 रे 4 मिसला आसला 28, 12 बाचो 48, 8 ने 4, 12 दुन 24, 4 28, मिशाण 6, 288 रे 6 मिसाई दियो, तुम्हें साइड रे मिसाई देले हबो 288, 6 मिसाई दियो, 8 14, 1 9 2, 294 आसला, तो 294 होची तार उत्तर। भाज्य पड़े आसला हला, संपूर्ण हला, बुझा पड़ा। चल आम आगे बढ़िया। प्रश्न है जे नरहरि तांको बगीचारे समान दूरतारे गोटे सरल रेखारे 29 गच्छ लगाइले जदि प्रथम गच्छ ठारु शेष गच्छर दूरता 532 मि हुए तेबे दुईटी निकटवर्ती गच्छ मध्यरे दूरता केते। एटा होची नरहरि बाबूंक बगीचा, एथिरे से गच्छ लगाइले 29 गच्छ लगाइले, ए 29 गच्छ मध्यरु से कहिछि जे जो प्रथम गच्छ अच्छी आउ जो शेष गच्छ अच्छी ए दुईटार दूरता हला 532 मीटर। से कहिछि प्रश्न कहिछि जे 29 गच्छ लागिछि आउ एठरु एति दूरता, तेबे ए जो दुईटा गच्छ अच्छी आर जो मझी दूरताटा एटा केते, दुईटा गच्छर मझी दूरतार दूरताटा केते, दुईटी गच्छर मझी दूरताटा केते एटा केमिति आणिबा? दुईटी गच्छर मझी दूरता ना दुईटी गच्छर मझी दूरता आणिबा पई एठी गुटे उपाय अछि, टिके मन देके शुण। प्रथमे देखिया जे केतोटी गच्छ अछि पिले, कहिबा ना गुरुजी 29 गच्छ अछि, वेरी गुड। जो गच्छ अछि जो आरंभ रु शेष मध्यरे दूरता केते? ना 532। अच्छा एठी कौन करिया, ए पूरा दूरता माने ए सान सान दूरता जाकु मिसै दबा, जो दुईटा गच्छर मझी मझी दूरता जाकु जदि मिसै दब तेबे ए पूरा दूरता डा हि जो एतिकी। से गोटिए मझी पचारछि, एबे आमे देखिबा जे जो 29 गच्छ लागिछि से 29 गच्छर मझी केते, 29 गच्छर मझी केते, 29 गच्छर मझी होची एक कम केमिति देख बोले मु 4 गच्छ जदि लगेबि तार मझी हला 3, 1, 2, 3 जेतोटी गच्छ लगेब तार गोटे कम मझी, अर्थात एटि 1, 2, 3, 4, 5 एंदि हो 29 गच्छ माने 28 मझी आसिब, 29 गच्छ कहिले 28 मझी आसिब, 28 नंबर पर्यंत जीव हेले 28 मझी पूराटार लंब जेते 28 मझीर लंब सेते, पूराटार लंब जेते 28 मझीर लंब सेते, 28 को 28 रे हरिया को पड़ कौन करा पड़ ना हरिया को पड़ हेले ये हरण कले आम कौन करा कौन आसब ना गो दीटा गच्छर मझी आस 28 रे। चल आपको आम धार रे करिबा, मोट गच्छ संख्या, मोट गच्छ संख्या समान 29, प्रथम गच्छर शेष गच्छ जाए दूरता केते दूरता? ना 532 मीटर होची तार दूरता।
प्रथम रु शेष गच्छ जाए दूरता है 532 मीटर। एडि आमे तापर कौन आनी आमे आनिबा जे अंतरिष्ट अवधान व्यवधान कहि परिबा आमे जे बा मध्यवर्ती स्थान कहि परिया मध्यवर्ती स्थान व्यवधान ता अंतरिष्ट अंतरिष्ट गच्छर मोट व्यवधान मझीरे मझी अंशटा सेटा आसिबो 29 फेडाण 1 समान चिन्ह 28 28 मझी स्थान दूरता है लिखवा 28 मध्यवर्ती स्थान 28 मध्यवर्ती स्थान दूरता है 532 मीटर। एकटी मध्यवर्ती स्थान एकटी मध्यवर्ती स्थान है कौन 532 हरण 28 कर 532 को 28 कि धरवा 28 के पड़ी क्या तो आसुनी 28 गुणी गुणी पक 28 को तुम तो दुई गुण के ना दुई अस्टा 16 छर कि एक दुई दुनि चार एक पाँच 56 साइड गुंदले जो तो 28 दुगुणे 56 बड़ हो जा दीटा अंक नवा दीटा अंक ना कौन हम ना 28 एक 28 वियोग कर दि तीन रु आठ जाऊ एक दस आने 13 आठ पाँच चार चार अच्छे चार दिन दुई ये हो 252 पणिका डाक 252 के देखा 28 नुआ देखा के 972 दुई रखा 7 9 दुणे 18 7 25 पलि 28 नुआ 252 तल पकईद 28 नुआ 252 आसला दुईट गच्छर मझी स्थान मझी स्थान र दूरता है 252 मीटर है दूरता है बुझा पड़ेगा पिले आमे मोट गच्छर मझी आनले 28 अंतरिश एक फेरले 28 को जिते आम मोटर हरले आम पलि दुईट गच्छर मझी स्थान परवर्ती गणित देखा बिले 18 मीटर अंतर रे गोटे रास्तार गोटे पाखरे खुंट पोता गला जदि रास्तार दैर्घ्य 234 मीटर हुए तबे रास्तार मोटर केतोटी खुंट पोता गला कौन कही देख बिले गोटे रास्ता अच्छे है 18 मीटर छाड़ी छाड़ी गोटे गोटे खुंट पोता है 18 मीटर छाड़ी छाड़ी 18 छाड़ी गोटे खुंट पोता से कह आरंभ रु शेष पर्यंत 234 मीटर हूँ तार दूरता पूराटा हेले से कहि जे केतोटी खुंट पोता है जो खुंट संख्या केत खुंट संख्या आम आने केत एटा केमी कर गोटे छोटिया उदाहरण ही कहते भाव गोटे रास्ता अच्छी 10 मीटर के मु कौन कर 2 मीटर छाड़ छाड़ी गोटे गोटे खुंट पोतवी 2 मीटर 2 दुई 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 के चार दुई छ दुई आठ दुई दस है दस है दुई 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 दस है 2 मीटर छाड़ छाड़ी गोटे खुंट पोतली हेले मोट खुंट केतटा है ना 1 2 3 4 5 6 नंबर 6टा खुंट है कौन है 6टा खुंट है हेले 6टा खुंट है किमी ना आम कौन ले गोटे गोटे छाड़ी तो 6 हूँ उत्तर 6 हूँ उत्तर 6 आणवा केमी
छः आने कौन करा दस कु दुई रे कौन करा पड़े ना दस कु दुई रे हरिबा हरले पांच भाग होला किंतु गच्छ छटी तेणु एक मिसिबो छ आसिबो दस कु पांच रे दुई रे हरले पांच पांच रे एक मिसला छ अर्थात जेतु आरंभ रे गोटे शेष रे गोटे गच्छ दुई छाड़ी दुई छाड़ी दुई छाड़ी कला बेले शेष रे हेले गोटे गच्छ बसिया पड़े तेणु एक अधिक होछि अर्थात हरण करके एक मिशाण करिबा चल ए उपरे आमे धारागंतटा करिबा धारागंतटा आमे उपरे कले केते हबो देखिबा दुईटी गच्छर अंतर अंतर अठर मीटर दुईटी गच्छर अंतर अठर मीटर मोट दूरता है दुईश चौतीस मीटर हला एबे आनिबा कोन गणिबा ना मोट गच्छ खुंट संख्या सहज हैला मोट खुंट संख्या केमिति आनिया मोट खुंट संख्या ना आमे कोन करिया ना 234 रे 18 कोन करिया आमे हरण करिबा जहां आसला सेथिरे एक जोग करिबा त 234 को 18 रे हरण कर दियो अठर एक अठर आर है पांच चौवन अठर तीर कि चौवन है तो कते आसला ना तेर आसला तेर सहित एक जो कर चौद अतएव मोट खुंट संख्या चौद ହେଇଗଲା ପୁରା ଉତ୍ତର ଚାଲ ଆଗକୁ ବଢ଼ିବା ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖିବା ପିଲେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପ୍ରଶ୍ନରେ ଆମର ଗୋଟେ ନୂଆ ଟାଇପ୍ ପ୍ରଶ୍ନ ଅଛି ତୁମେ ଦେଖି ବୁଝିନିଅ ଦୁଇ ଅଙ୍କ ବିଶିଷ୍ଟ କେଉଁ ବୃହତ୍ତମ ସଂଖ୍ୟା ତେର ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଦୁଇ ଅଙ୍କ ବିଶିଷ୍ଟ କେଉଁ ବୃହତ୍ତମ ସଂଖ୍ୟା ତେର ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଅର୍ଥାତ୍ ଦୁଇ ଅଙ୍କ ବିଶିଷ୍ଟ ଆମେ ଗୋଟେ ବୃହତ୍ତମ ସଂଖ୍ୟାଟି ଆଣିବ ଯାହାକି ତେର ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେଉଥିବ ବିଭାଜ୍ୟ ମାନେ କ'ଣ ଏଇଠି ଗୋଟେ ଶବ୍ଦ ଆସିଲା ବିଭାଜ୍ୟ ବିଭାଜ୍ୟ ମାନେ ଦୁଇଟି ସଂଖ୍ୟାକୁ ଆମେ ହରଣ କରିବା ଯଦି ଭାଗଶେଷ ଶୂନ ଆସିଲା ତେବେ ଆମେ ଜାଣିବା ଯେ ଯେଉଁ ଯାହାଦ୍ୱାରା ସଂଖ୍ୟାଟା ହରଣ ହେଇଛି ସେ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଅର୍ଥାତ୍ ଯଦି ଦଶକୁ ଆମେ ଦୁଇରେ ହରିବା ପାଞ୍ଚ ଆସିଲା ଭାଗଶେଷ ଶୂନ ଆସିଲା ହେଲେ ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଦୁଇ ଦ୍ୱାରା ଦଶ ବିଭାଜ୍ୟ ହେଲା ଦଶ ଆଉ କାହା ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଦଶରେ ପାଞ୍ଚ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବ ପାଞ୍ଚ ଗୁଣେ ଦଶ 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 ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହେବ ଦଶ ଏକ ଦଶ ଶୂନ ପ୍ରତ୍ୟେକ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଭାଗଶେଷ ଶୂନ ବୁଝାପଡ଼ିଲା ତ ବିଭାଜ୍ୟ ଅର୍ଥ ଗୋଟେ ଅଙ୍କ ଆଉ ଗୋଟେ ଅଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଯଦି ହରଣ ହୋଇପାରିଲା ଭାଗଶେଷ ଯଦି ଶୂନ ଆସିଲା ତାକୁ ଆମେ କହିବା ବିଭାଜ୍ୟ ହୁଏ ତ ଏଇଠି କ'ଣ ହୁଏ ଆମେ ଦୁଇ ଅଙ୍କ ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଆଣିବା ଯେଉଁଟାକି ତେର ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ହୋଇଥାଏ ବିଭାଜ୍ୟର ଆଉ ଗୋଟେ ଅର୍ଥ ଆମେ କହିବାକୁ ଗଲେ ହେଉଛି ପଣକିଆ ଗୋଟେ ପଣକିଆ ଡାକିଲେ ସିଏ ହେଲା ହେଉଛି ତା'ର ବିଭାଜ୍ୟ ଭାବ ତ ଆମେ ଏଇଠି ଆଣିବା କେମିତି ଆର ଆଣିବାର ସମାଧାନ ହେଲା ଯେ ଆମେ ତେରକ ପଣିକାରେ ଏମିତି ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଡାକିବା ଯେଉଁଟାକି ଦୁଇ ଅଙ୍କ ବିଶିଷ୍ଟ ସବୁଠୁ ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟାଟା ହେଇଥିବ ଲାଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟାଟା ହେଇଥିବ ପାଟରେ ଯଦି ଡାକିବ ତେରକ ପଣିକା ଡାକିବ ହେଇଯିବ ତେରଚଉ ବାବନ ତେର ପଞ୍ଚା ପଞ୍ଚଷଠି ତେରଶହ ଅଠସ୍ତରୀ ତେରଶହତା ଏକାନବେ ତେରଶଟା ଶହେ ଚାରି ତେରଶଟା ଶହେ ଚାରି ଅଧିକ ହେଇଯାଉଛି ଦୁଇ ଅଙ୍କ ବିଶିଷ୍ଟ ବୃହତ୍ତମ ସଂଖ୍ୟା କେତେ ଅନେଶ୍ୱତ ଅନେଶ୍ୱତରୁ ଅଧିକ ହେଇଯାଉଛି ଶହେ ଚାରି ତେର ଅଷ୍ଟା ହେବ ତେର କେତେ ସତା ଏକାନବେ ଅର୍ଥାତ୍ ଏକାନବେ ସଂଖ୍ୟାଟା ତେର ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ ଯାହାକି ଦୁଇ ଅଙ୍କ ବିଶିଷ୍ଟ ସବୁଠୁ ବଡ଼ ସଂଖ୍ୟା ହେଲେ ଏକାନବେ ଆସିବ କେମିତି
ना प्रथम आम जहाँ देखे लिखी दुई अंग विशिष्ट बृहत्तम संख्या के लिख दुई अंग विशिष्ट बृहत्तम संख्या दुई अंग विशिष्ट बृहत्तम संख्या के दुई अंग विशिष्ट बृहत्तम संख्या ना आम जानते अनेश्वत से अनेश्वत को आम कौन करवा ना तेर द्वारा हरण करवा कि ना तेर सत्ता एकानबे है तेर द्वारा जब हरवा आस तेर सत्ता एकानबे एकानबे बलिक के आठ ये जो संख्या आने सूत्र जेहतु आठ बड़ी आठ जदि अनेश्वत वियोग करदे तेज तेर द्वारा तेणु संख्याटी सामान हरण कलापर संख्याटी सामान ना भाज्य रु भाग शेषटा फेड़दवा भाज्य रु भाग शेषटा फेड़दवा भाज्य के ना भाज्य हूँ अनेश्वत आठ आम वियोग करदे तेज आसवा एकानबे एकानबे हूँ उत्तर आम पाठ करते एकानबे परवर्त प्रश्न है तीन अंग विशिष्ट क्यों क्षुद्रतम संख्या सतर द्वारा विभाज्य अर्थात सतर को पणिका आम गोटे डाक जोटा कि तीन अंग विशिष्ट सबुठ सान संख्या तीन अंग विशिष्ट सब छोट संख्या सतर को पणिकार सतर पणिया डाक देखिया सतर एक सतर सतर चौतीस सतर दुई एकवन सतर चौक अड़सठ सतर पंचा पंचाशी सतर शहक शहे दुई तो सतर शहक हूँ शहे दुई सतर सत्ता तो अधिक हो सतर शहक शहे दुई अर्थात शहर पखापाखी अच्छे शहे दुई दुई हूँ उत्तर जो कि सतर द्वारा भेज अर्थात सतर को पणिकिया डाक शहे दुई शहर पखापाखी तो शहे दुई जदि उत्तर हम आम आमती आया आ टे अलग कौन देखा आम लिखा जे तीन अंग विशिष्ट क्षुद्रतम से बृहत्तम कही क्षुद्रतम लिखा तीन अंक विशिष्ट क्षुद्रतम संख्या तीन अंगिष्ट क्षुद्रतम संख्या के ना तीन अंगिष्ट क्षुद्रतम संख्या है के शहे तो शहे को आम कौन करवा सतर द्वारा हर सतर पंचा पंचाशी सतर शह शहे दुई बड़ी सतर पंचा पंचाशी आ बढ़ला के बढ़ला पंदर तो ये संख्या केमी आने देख ये संख्याटा केमी आस देख आम जदि ये जो पंदर बढ़ला पंदर केसईले आम विभाज्य हो जाए था भाग सब सब भाग शेष भाजक ठारू भाग शेष सान होते जिते सान होते सान से जदि आ सहित मिसेद तेबे सी आ भाग शेष रही सतर अच्छे जदि ये मुझे सतर करदेवि मिशाण दुई करके सतर करदेवि कौन होना ये जो मिशाण दुई रहा सहित मिस दुई दुई रु बार पांच सात सतर पड़े आता है तो आम कौन कौन करें सूत्र पकेबा संख्याटी समान भाज्य मिशाण भाजक फेराण भाग शेष भाज्य मिशाण भाजक फेराण भाग शेष भाज्य के ना भाज्य हूँ शहे भाजक हूँ सतर भाग शेष हूँ पंदर तो शहे सतर पंदर गले दुई शहे दुई मिसला शहे दुई हूँ तार उत्तर शहे दुई हूँ तार उत्तर बुझा पड़गला पिले उत्तर बुझला पाने आज शेष प्रश्न तुम्हें दुई अंग विशिष्ट क्यों बृहत्तम संख्या तीन अंग विशिष्ट क्यों क्षुद्रतम संख्या एगार द्वारा विभाज्य आम
दीटे संख्या आनिया गोटे बृहत्तम आ गोटे क्षुद्रतम जो कि एगार द्वारा विभाज्य एगार को पणिका थी एगार द्वारा विभाज्य मैंने एगार को पणिका है मन रखी तो आठ आठ द्वारा विभाज्य मैंने आठ को पणिका आठ द्वारा किए किए विभाज्य हे ना आठ षोह पणिका गुड़िक पणिकार संख्या गुड़िक सब विभाज्य हो आठ तीन चबीस आठ चौबीस चार पाँच चालीस आठ सौ अड़चाश पाँच द्वारा विभाज्य संख्या पाँच के पाँच पाँच दुण दस पाँच तीन पंदर पाँच को कोड़े पाँच पाँच एगुड़ाक ए संख्या जो पाँच द्वारा विभाज आठ द्वारा आठ एक आठ आठ दुण षोह आठ तीन चबीस आठ चौ बतीस एगुड़ा सब है पणिकिया संख्या गुड़िक जहाँ आसला सेगुड़िक ए संख्या द्वारा विभाज्य हुए तो एगार द्वारा विभाज्य मानने एगार को पणिका डाकवा दुई अंग विशिष्ट बड़ आउ सान संख्या आनीस दुई अंग विशिष्ट बड़ आउ तीन अंग विशिष्ट सान संख्या आने जोड़ा कि एगार को पणिका तुम डाक एगार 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 दुन बतीस एगार एक एगार एगार दुन बैस एगार तेतीस एगार छः चौरास एगार पंच पंचान एगार छः छसठ एगार छः सतस्तर एगार छा अठाशी एगार नुआ अनेशत एगार नुआ अनेशत हो गला सब सान दुई अंकर एगार दस शहे दस शहे दस हूँ सबुठ बड़ जोड़ा कि एगार कपणिका आउ तीन अंगिष्ट खुद बड़ नुह तीन अंगिष्ट सान संख्या आउ दुई अंगिष्ट बड़ संख्या अनेशत जोड़ा कि एगार कपणिकार अच्छे है तो आम देखा यहाँ करवा के आ पूर्वर जो प्रश्न पचारि से दुटा प्रश्न को मिसाई दे प्रश्न हो जा तो ये कौन हम ये लिखा हम आम कौटा गोटे लिखिदे हम ए लाइन दुई अंक विशिष्ट दुई अंक विशिष्ट बृहत्तम संख्या दुई अंक विशिष्ट बृहत्तम संख्या केमें जानते अनेश्वत एगार द्वारा विभाज्य कले कौन कर अनेश्वत को एगारे हरण करद एगार नुआ अनेश्वत शून अर्थात ये संख्याटा के क्षुद्रतम संख्या ना क्षुद्रतम जेहेतु शून आसला तेणु दुई अंक बृहत्तम संख्याटा आसला दुई अंकर बृहत्तम एगार द्वारा विभाज्य संख्या एगार द्वारा विभाज्य संख्या समान अनेश्वत अनेश्वत हूँ दुई अंग विशिष्ट सबुठ बड़ संख्या एगार द्वारा विभाज्य तीन अंक क्षुद्रतम टी कि आन अंकर क्षुद्रतम संख्याटी क्षुद्रतम विभाज्य संख्याटा एगार द्वारा आने कौन करवा ना जो अनेश्वत अच्छी जेहेतु से विभाज्य होमें कौन कर एगार जोग करदे जोग करदे पलि आस नएक दस शून्य एक नएक दस एक एगार शहे दस हो शहे दस पल अनेश्वत पल अतएव संख्या दुईटी अनेश्वत ओ शहे दस सरला बिले आज धारागंत आज कि गुरुत्वपूर्ण धारागंत केतोटी मुझे कहली से गुड़िक आम दैनंदिन जीवन में सब आम सम्मुखीन हवा यह धारागंत गुड़िक भूलानी ताक मन रखा आगे जदि न बुझे पुणी थे आम वीडियो देखने आम से बुझीजू पुणी आम आसंता वीडियो रे आउ किछि धारागंत नहींक आसवा जोटा कि आम दरकारी धारागंत आजपाई एति पाठ समस्त बहुत बहुत धन्यवाद वंदे मातरम।